दिल्ली बीजेपी कार्यालय में महासचिवों की बैठक। कार्यकारी अध्यक्ष नितिन नबीन की अध्यक्षता में कई मुद्दों पर चर्चा। बीजेपी नेताओं ने नबीन को बधाई दी। गोरखपुर में सीएम योगी का विपक्ष पर वार। बोले, पहले यूपी में 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया था, गुंडों से गिफ्ट लेते हैं अखिलेश यादव। समाजवादी पार्टी के सांसद आरके चौधरी का विवादित बयान। बोले, शव जलाने और होलिका दहन से हो रहा है वायु प्रदूषण। कोडीन सिरप कांड के आरोपियों को हाईकोर्ट से झटका। गिरफ्तारी पर रोक लगाने की अर्जी खारिज। कोर्ट ने आरोपों को गंभीर माना। और फतेहपुर में कलयुगी बहू की करतूत। बुजुर्ग ससुर के साथ बेरहमी से पिटाई, जमीन पर गिराकर पटका। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।